यह बेचारी गाय माँ बनने वाली होती है और अपने बच्चे को जन्म देने के लिए गांव में जगह ढूंढने लगती है, लेकिन उसे कहीं भी जगह नहीं मिलती। मजबूर होकर गाय गांव छोड़कर शहर आ जाती है। शहर में वह हर रास्ते पर जाती है और एक सुरक्षित जगह ढूंढती है, लेकिन बेचारी गाय को शहर में भी कहीं सुरक्षित जगह नहीं मिलती। आखिरकार परेशान होकर वह जंगल की ओर चली जाती है और वहां एक छोटा सा घर बनाकर रहने लगती है। फिर गाय उसी घर में अपने बच्चे को जन्म देती है। कुछ दिन बीत जाते हैं और गाय का बच्चा बड़ा हो जाता है। एक दिन गाय और उसका बच्चा दोनों जंगल से बाहर खेत में घास खाने के लिए जाते हैं। तभी अचानक जंगल का एक खतरनाक भेड़िया बेचारी गाय के बच्चे पर हमला कर देता है।